यहाँ बोली गई बातें, इलाज के तरीके और खुराक की जो सलाह दी जाती है वो विशेषज्ञों के अनुभव पर आधारित है। किसी भी सलाह को अमल में लाने से पहले अपने डॉक्टर से ज़रूर पूछ लें। सेहत प्रोग्राम आपको अपने आप दवाइयाँ लेने की सलाह नहीं देता है। जब भी हमें हिचकी आती है, सबसे पहले दिमाग में ये बात आती है कि अरे कौन याद कर रहा है। ये हम हमेशा से सुनते आए हैं। कोई याद करता है तो हिचकी आती है। क्यूट है, पर साइंस कुछ और कहती है। कभी सोचा है कि हमें हिचकी आती क्यों है? दरअसल एक चीज होती है जिसे हम कहते हैं डायफ्राम। एक मांसपेशी होती है, मसल होती है, जो कि आपके चेस्ट को पेट से, अब्डोमेन एरिया से अलग करती है। और बाय द वे, सांस लेने में भी इसका बहुत बड़ा रोल है। इस डायफ्राम में इनवॉल्यूंटरी कॉन्ट्रैक्शंस होते हैं, यानी कि डायफ्राम अपने आप सिकुड़ जाता है। ये आपके कंट्रोल में नहीं होता। इसके सिकुड़ने का असर पड़ता है आपके वोकल कॉर्ड्स पर। ये भी बैंड नुमा मांसपेशियां होती हैं। आपके मुंह से जो आवाज निकलती है वो इसी की बदौलत है। जब आपका डायफ्राम सिकुड़ता है थोड़ी देर के लिए, आपके वोकल कॉर्ड्स का एक हिस्सा भी बंद हो जाता है। इस हिस्से को कहते हैं ग्लॉटिस। इसके बंद होने की आवाज है जो आपको हिचकी के दौरान सुनाई देती है। और ये आवाज इसलिए आती है क्योंकि आपकी लंग्स से हवा निकलती है। वैसे हिचकी आने की कई वजह हो सकती हैं, जैसे कि बहुत सारा खाना खा लेना, तापमान में बदलाव, एक्साइटमेंट या स्ट्रेस, शराब या फिर कार्बोनेटेड ड्रिंक्स पीना, या फिर च्युइंगम चबाना। हिचकी रोकने के कई घरेलू नुस्खे बताए जाते हैं, पर उनमें से कोई भी प्रूवन नहीं है, साइंटिफिक बैकिंग नहीं है। पर आप पानी तो पी सकते हैं, कुछ देर बाद अपने आप नॉर्मल हो जाएगा।